हेलो फ्रेंड्स एंड वेलकम टू द एग्जाम्स मेड सिंपल एंड वी आर बैक अगेन विद द हिंदू कंप्लीट न्यूज़पेपर एनालिसिस फॉर 10th of October 2020. अलॉन्ग विद द हिंदू वी विल बी आल्सो कंप्लीटिंग पीआईबी न्यूज़ एनालिसिस एज वेल. जो भी पीआईबी के इंपॉर्टेंट न्यूज़ आइटम्स थे वी विल बी डिस्कसिंग दैम एंड सो दैट इन वन गो यू कैन कंप्लीट योर बोथ द हिंदू एंड पीआईबी. In the description comment section below you can find links. I know I tend to forget giving the links, but today I will be surely giving the links for our various social media platforms plus website tempsis.com, where you can find the notes of the Hindu PIB and Indian Express. ठीक है, तो you can go through that website and you can read the news analysis as well. Along with that, please do like and do share the video if you like this format of combined news analysis. Okay, so please do share it from your side so that the words of mouth spread. Let's start with the questions now. Aaj ke questions start karte hain. First question is, which of the following kinds of policy Lord Cornwallis followed in case of foreign matters? Kaisi policy thi Lord Cornwallis ki in case of foreign matters? Options are A, policy of non-retaliation, B, policy of non-alignment, C, policy of non-intervention, ya D, none of the above. Question number 2 is, why Charles Metcalfe is called the liberator of press? Charles Metcalfe ko kyun liberator of press kaha jata hai? तो इसमें तो आपको दो चीजें कवर हो जाएंगी. पहली तो लिबरेटर ऑफ प्रेस किसको कहते हैं? चार्ल्स मेटकाल्फ को कहते हैं. नाउ व्हाई ही वाज कॉल्ड द लिबरेटर ऑफ प्रेस? ऑप्शंस आर फॉर रिपीलिंग द लाइसेंस रेगुलेशन एक्ट ऑफ 1810, फॉर रिपीलिंग द प्रेस एक्ट ऑफ 1815, फॉर रिपीलिंग द लाइसेंस रेगुलेशन एक्ट ऑफ 1823, या फॉर रिपीलिंग द प्रेस एक्ट ऑफ 1830. Question number 3 is, Butler Committee was appointed for which of the following reasons? Options are A, for educational reforms, B, for civil service reforms, C, to adjust the economic relation between Indian states and the British India, D, all of them. So these are the three questions for you today. Please do try to answer. Now let me tell you the answer. Agar you have not attempted it, you can pause the video and then attempt, but you do attempt from your side. Let's see the answers. Pehla question jo maine pucha tha, to Charles jo Lord Cornwallis thi, uski policy thi non-intervention ki. There was a policy of peace and non-intervention. So kehte the policy of peace and non-intervention in foreign matters. This was the first. Liberator of press kaha jata tha unko, for repealing the license regulation act of 1823 ka license regulation act unhone kiya tha, iske usko kaha jata tha. And Butler committee ka bhi answer C hai. C was the answer, to adjust the economic relation between Indian states and the British India. These were the three questions and three answers for you. I hope you learned something new from that. Okay, aage move karte hain. RBI forecasts एंड टू कॉन्ट्रैक्शन बाई क्वार्टर फोर. तो अब गवर्नर ने कुछ स्टेप्स लिए हैं. ओके, एंड ही हैज प्रिडिक्टेड 9.5% डिक्लाइन इन द रियल जीडीपी. ओके, तो आपके लिए एक क्वेश्चन तो मैं पूछ रहा हूँ कि वॉट इज रियल जीडीपी एंड वॉट इज नॉमिनल जीडीपी. ओके, वॉट इज रियल जीडीपी एंड वॉट इज नॉमिनल जीडीपी. चलो मैं ही बता देता हूँ आपको. देखो क्या होते हैं कि देर इज अ कॉन्स्टेंट ईयर, एक बेस ईयर लिया जाता है. ओके, बेस ईयर लिया जाता है, कॉन्स्टेंट ईयर लिया जाता है. उसके जो प्राइजेस होते हैं वो कॉन्स्टेंट प्राइजेस कहलाते हैं, कॉन्स्टेंट प्राइजेस. सपोज एक दो साल पहले 2015 को सपोज अगर कॉन्स्टेंट प्राइस ले लिया, बेस ईयर लिया, कॉन्स्टेंट प्राइस लिया, तो मतलब उस साल के जो प्राइजेस रहेंगे वो कॉन्स्टेंट प्राइजेस कहलाएंगे. ठीक है ना. अब देखो क्या होता है, जब जीडीपी कैलकुलेट की जाती है तो वो तो फाइनल वैल्यू इस साल की देखी जाएगी मान लो. तो अगर हम करंट प्राइजेस से अगर जीडीपी निकाल रहे हैं तो वो कहलाती है नॉमिनल जीडीपी. इफ वी आर कैलकुलेटिंग जीडीपी फ्रॉम द करंट प्राइजेस देन दैट इज नोन एज द नॉमिनल जीडीपी. बट इफ वी आर टेकिंग कॉन्स्टेंट प्राइजेस, इफ वी आर टेकिंग व्हाट कॉन्स्टेंट प्राइजेस फॉर कैलकुलेटिंग द जीडीपी, दैट इज इफ वी आर टेकिंग द प्राइजेस ऑफ द बेस ईयर और कॉन्स्टेंट ईयर, देन दैट जीडीपी कम्स टू बी रियल जीडीपी. तो रियल जीडीपी इज सेट टू डिक्लाइन बाय 9.5%. तो आई होप यू गॉट क्लैरिटी रिगार्डिंग द रियल जीडीपी एंड नॉमिनल जीडीपी. अगर आज वाले प्राइसेस यानी कि करंट वाले प्राइसेस यूज करोगे तो नॉमिनल जीडीपी, अगर बेस यानी कि कांस्टेंट प्राइसेस यूज करोगे तो आपका रियल जीडीपी. ठीक है ना. तो दिस इज द डिफरेंस. अब यहां पे देखो गवर्नर्स प्रिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है कि रेपो रेट विल रिमेन अनचेंज्ड एट 4%. रेपो रेट 4% पे अनचेंज रखा गया है, ना बढ़ाया गया है ना घटाया गया है. ठीक है. अकोमोडेटिव स्टैंड टूवर्ड्स ग्रोथ. अब ये अकोमोडेटिव स्टैंड टूवर्ड ग्रोथ का मतलब क्या है कि ग्रोथ प्रेफरेंस है. देखो मैंने पहले भी आपको कहा था कि जो आरबीआई की पॉलिसीज हैं वो मॉनेटरी पॉलिसीज कहलाती है. द पॉलिसीज ऑफ आरबीआई आर नोन एज द मॉनेटरी पॉलिसीज. नाउ मॉनेटरी पॉलिसीज आर कैन डू टू इफेक्ट्स, दे कैन हैव टू इफेक्ट्स. फर्स्ट इज दे कैन कंटेन इन्फ्लेशन. कंटेन इन्फ्लेशन मींस टू रिड्यूस इन्फ्लेशन.
और दे कैन स्पर ग्रोथ. स्पर ग्रोथ मीन्स टू प्रमोट ग्रोथ. तो दीज टू पॉलिसीज आर स्लाइटली अपोजिट. व्हेनेवर आरबीआई वॉन्ट्स टू कंटेन इन्फ्लेशन, जब आरबीआई इन्फ्लेशन को कंटेन करना चाहती, व्हाट इट डज, इट इंक्रीजेज द रेपो रेट. इट इंक्रीजेज द रेपो रेट और पॉलिसी रेट. मेन रेपो रेट इज द पॉलिसी रेट, वही मेन रेट होता है. तो रेपो रेट को बढ़ा देती है, CRR SLR को बढ़ा देती है. दीज आर द थिंग्स विच आरबीआई डज व्हेन दे वॉन्ट टू कंटेन इन्फ्लेशन. When RBI wants to spur growth, whenever they want to spur growth, what they do is that they reduce the repo rate, RR, reverse repo or RR, they decrease that. Then they also decrease the CRR or SLR. Okay, so basically CRR, SLR mein ta change nahi hota jitna ye repo rate ke through kiya jata hai inka kaam. So they mostly balance it through the repo rate. But what they do is that they adopt these two contradictory measures. First is for containing the inflation, second one is for spurring the growth. Okay, so these are two different things which can be done by the monetary policy of the RBI, and this is how they do it. Okay, so यही किया उन्होंने, accommodative stances towards the growth. तो मतलब अभी जो उनका motive है वो growth promote करना है, इसलिए वो क्या करेंगे, थोड़ा decrease रखेंगे, कम रखेंगे. तो इन्होंने repo rate पहले decrease किया है, पहले 4% नहीं था, पहले ज़्यादा था, तो उससे डिक्रीज़ किया है. मतलब कि ये एक ग्रोथ की तरफ गए हैं और अभी भी उसको कांस्टेंट रख रहे हैं, मतलब उसको बढ़ा भी नहीं रहे हैं. ओके, तो मतलब कि अभी भी उनका जो आउटलुक है वो टुवर्ड्स ग्रोथ है. और RTGS यानी कि रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट जो पेमेंट सिस्टम है, RTGS, GS, NEFT, ये तो आपको पता होगा, नेफ्ट होता है एक, RTGS होता है. तो ये 24/7 चलेगा फ्रॉम दिसंबर 2020 से 24/7 फिर से हो जाएगा, ठीक है ना. So this was the first news. I hope you got clarity regarding that. Amid pandemic gloom, 544 reasons for India to cheer. अब हुआ क्या actually, कि नई species discover हुई हैं. देखो, इंडिया में दो bodies हैं, एक तो है आपका fauna related, एक है आपका flora related. Flora means क्या होता है आपका, जब पेड़ पौधे वाले जो vegetation होता है वो flora में आता है, and fauna में जो species आती हैं they come under the fauna. Now what happens is that the body monitoring this fauna is ZSI, यानी कि geological survey of India, and body monitoring this flora is the BSI, यानी कि botanical survey of India. So basically these two bodies they produce some discoveries, जिनको हम बोलते हैं animal discoveries and plant discoveries. So first is animal discoveries by the ZSI, and then plant discoveries by the BSI or the botanical survey of India. ठीक है ना. So नई species discover हुई, जैसे कि a rock dwelling gecko. इसका नाम क्या है, Nemesis आनंदानी. ओके, Nemesis आनंदानी. ओके, अंबानी से रिलेटेड लग रहा है यार थोड़ा थोड़ा. तो ये तो रॉक ड्वेलिंग गेको है, सिमेस्पिस आनंदानी, एंडेमिक टू द वेस्टर्न घाट्स. अब देखो ये मैं क्यों नाम बता रहा हूँ, अब जैसे देखो क्या होता है, मैं अमूमन अगर नॉर्मल टाइम्स होते तो आई वुड हैव सेट कि यू कैन स्किप द नेम्स, नाम इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन हो कह रहा है कि UPSC इज नाउ आस्किंग देम ऑल्सो, है ना. इस साल आपने देखा होगा कि 3-4 नाम देखे पूछा था क्या थे, बर्ड्स की स्पीशीज थी वो, है ना. तो दैट वॉज एन ईजी क्वेश्चन, बट हर साल ईजी हो सकता है ना आए, हर किसी साल कठिन भी पूछ सकता है. तो याद रखिएगा, सिमेस्पिस आनंदानी फर्स्ट इज एंडेमिक टू वेस्टर्न घाट्स, देन स्फेरोथेका मगधा. ओके, स्फेरोथेका मगधा, आई एम नॉट वेरी गुड एट प्रोनाउंसिंग दीज टाइप ऑफ वर्ड्स. ओके, सो प्लीज पार्डन मी फॉर दैट. स्फेरोथेका मगधा, इट्स अ बरोइंग फ्रॉग डिस्कवर्ड इन द फार्म फील्ड्स ऑफ झारखंड. ओके, स्फेरोथेका मगधा, इट्स अ बरोइंग फील्ड बरोइंग फ्रॉग डिस्कवर्ड फ्रॉम द फार्म फील्ड्स ऑफ झारखंड. देन एनोप्लोट्रूप्स तवंगेंसिस, याद रखिएगा, इट्स वेरी टफ नेम, देख लो. इनोप्लोट्रूप्स तवंगेंसिस, इट्स अ डंग बीटल फ्रॉम तवांग. ओके, तवंगेंसिस, इसीलिए तवंगेंसिस है क्योंकि तवांग से है. तवांग मोनेस्ट्री भी बहुत फेमस है, क्योंकि क्यों फेमस है आपके लिए क्वेश्चन है, कि तवांग मोनेस्ट्री क्यों न्यूज़ में रहती है. इट्स अ डिस्प्यूट एक्चुअली, है ना, तवांग मोनेस्ट्री का डिस्प्यूट चलता है इंडिया का, तो आपको बताना है कि क्या डिस्प्यूट है. दिस इज अ क्वेश्चन फॉर यू. तो इनोप्लोट्रूप्स तवंगेंसिस से डंग बीटल. फिर एक वाइल्ड जिंजर वेराइटी है, अमोमूम नगामियंस. ओके, अमोमूम नगामियंस, इट्स डिस्कवर्ड फ्रॉम द फॉरेस्ट बिहाइंड द कोहिना जू इन नागालैंड. ओके, कोहिना जू इन नागालैंड,
ओके, कोहिमा जू हो सकता है, कोहिमा जू हो ये। फिर एक वाइल्ड फर्न है टेरिस सबिरियाना, ओके याद रखिएगा टेरिस टेरिस सबिरियाना, इट्स अ वाइल्ड फर्न फाउंड इन केरला तमिलनाडु महाराष्ट्र, ओके टेरिस सबिरियाना मिला है। तो दीज आर द फाइव, दीज आर अमंग द 544 वेराइटीज जो कि डिस्कवर हुई हैं, ठीक है ना। इसमें एक चीज़ और ज़रूर थी कि यहाँ पे कुछ नाम और डाले थे, रुको लेट मी शो यू द नोट्स ऑल्सो, मेरे को नोट्स में भी मेरे पास है, तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, ओके फ्रॉक टू फंगस 544 स्पीशीज एडेड। तो यहाँ पे देखो मैं थोड़ा सा और आपको फैक्ट बताता हूँ ZSI के बारे में बताता हूँ, जैसे ये आपको वेबसाइट में ये फायदा मिलेगा कि उसमें जैसे एक्स्ट्रा नोट्स मिल जाएगी। तो ZSI जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया कब बना था, 1 जुलाई 1916 को बना था बाय द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट फॉरेस्ट एंड क्लाइमेट चेंज के अंतर्गत आता है ये, ओके एंड फाउंडेड इन 1916 में बन गया था, प्रीमियर इंडियन ऑर्गेनाइजेशन रिसर्च इन द फॉर फौना इन द कंट्री, फौना रिलेटेड है याद रखिएगा। अब यहाँ पे जो स्पीशीज है उसमें कुछ अल्टरनेटिव फूड आइटम्स भी डिस्कवर किए गए हैं, जैसे एरॉइड्स, ओके सीजीजियम, सीजीजियम क्या है, इट्स अ वाइल्ड जामुन, देख ठीक है ना, इसको याद रखिएगा, सीजीजियम वाइल्ड जामुन है। कुछ मशरूम एंड जिंजीबर्स की भी स्पीशीज डिस्कवर की गई, सो दिस इज द थिंग। एक और एक्स्ट्रा चीज़ आपको बताता हूँ, बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट्स कौन कौन से हैं इंडिया में, 4 बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट्स हैं, द हिमालयस, वेस्टर्न घाट्स, इंडो बर्मा रीजन एंड सुंडालैंड। सुंडालैंड जो है वो आपका निकोबार ग्रुप ऑफ आइलैंड्स के आसपास पड़ता है, ठीक है ना। तो सुंडालैंड इज एक्चुअली द निकोबार ग्रुप ऑफ आइलैंड्स, अंडमान निकोबार ग्रुप ऑफ आइलैंड्स, और यहाँ इसके पहले आपको हिमालयस, वेस्टर्न घाट्स एंड इंडो बर्मा, दीज आर द अदर 3 बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट, 4 बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट हैं, तो ठीक है आपको ऊपर दिख रहा होगा ये जो हिमालय वाला रीजन है, फिर ये वाला तो आपको पता है, ठीक है, और इंडो बर्मा हो गया, फिर ये आपका वेस्टर्न घाट्स हो गया, और यहाँ पे आपका सुंडालैंड, सुंडालैंड का रीजन हो गया, ठीक है ना। तो पहला हिमालयन, हिमालयन ऊपर, फिर ये ब्लू में जो है इंडो बर्मन, फिर वेस्टर्न घाट्स, और ये सुंडालैंड, ठीक है। सो दीज वर द बेसिक, आपका कहना चाहिए कि दीज आर द बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट्स, तो ये भी मैंने आपको बता दिया। आगे मूव करते हैं, देखते हैं और क्या इंपॉर्टेंट न्यूज़ आइटम्स हैं। तो आई थिंक PIB की कुछ न्यूज़ आइटम्स हैं जो कि मुझे डिस्कस करना था, तो लेट मी टेल यू अबाउट PIB ऑल्सो, ओके PIB के बारे में आपको बताता हूँ थोड़ा। PIB में कल 300वां बर्थ एनिवर्सरी मनाया गया भाई तारू सिंह जी का, ओके ये प्राइम मिनिस्टर गए थे इस इवेंट में। तो भाई तारू सिंह जी कौन थे, ही वॉज अ प्रोमिनेंट सिख मार्टियर नोन फॉर सेक्रीफाइसिंग हिज लाइफ फॉर प्रोटेक्टिंग द सिख वैल्यूज, ओके तो ही हैज मार्टियर्ड हिमसेल्फ फॉर प्रोटेक्टिंग द सिख वैल्यूज एंड ही हैड हिज हेड स्कैल्ब्ड रादर देन कटिंग हिज हेयर और कन्वर्टिंग टू इस्लाम। तो उनको इस्लाम में कन्वर्ट होने के लिए फोर्स किया जाता है, बट ही हैड हिज हेड स्कैल्ब्ड रादर देन कटिंग हिज हेयर और कन्वर्टिंग टू इस्लाम। तो भाई तारू सिंह जी प्लेड अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल, ही वॉज बॉर्न इन 1720 1720 में, तो अभी 300 साल पूरे हुए 2020 में, 300 ईयर्स हुए थे, तो प्राइम मिनिस्टर गए थे इनको इनका वो सेलिब्रेट करने। प्रोमिनेंट सिख मार्टियर भाई तारू सिंह जी, याद रखिएगा। देन एक स्वामित्व स्कीम जो है ऑन 11th October, ठीक है, तो PM टू लॉन्च फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ प्रॉपर्टी कार्ड्स, प्रॉपर्टी कार्ड्स दिए जाएंगे अंडर द स्वामित्व स्कीम। स्वामित्व स्कीम कैसी, इट्स अ सेंट्रल सेक्टर स्कीम ऑफ द मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज, याद रखिएगा स्वामित्व स्कीम जो है वो सेंट्रल सेक्टर स्कीम है लेकिन मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज की स्कीम है। इट वॉज लॉन्च बाय द प्राइम मिनिस्टर ऑन द नेशनल पंचायती राज डे 24th April 2020, 24 अप्रैल को लॉन्च की गई थी। दिस स्कीम एम्स टू प्रोवाइड द रिकॉर्ड ऑफ राइट्स टू विलेज हाउस होल्ड ओनर्स, जो विलेज हाउसहोल्ड ओनर्स हैं उनको उनके प्रॉपर्टी के राइट रिकॉर्ड्स दिए जाएंगे, ठीक है ना, इशू किया जाएगा प्रॉपर्टी कार्ड इशू किया जाएगा अंडर द स्वामित्व स्कीम। स्वामित्व स्कीम के अंतर्गत पंचायती राज मिनिस्ट्री के अंतर्गत स्कीम है और इसके अंतर्गत जो हाउसहोल्ड्स हैं, रूरल हाउसहोल्ड्स हैं, उनको उनके ओनरशिप के कार्ड्स दिए जाएंगे, दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, याद रखिए इसको, ठीक है ना। कंट्री में फेज्ड मैनर से 2020 से 2024 के बीच में ये अप्लाई की जाएगी, कंट्री में फेज्ड मैनर में आएगी, ठीक है ना। अब अगली जो न्यूज़ है वह DRDO ने सक्सेसफुली फ्लाइट टेस्ट की है इंडिजिनसली डेवलप्ड एंटी रेडिएशन मिसाइल रुद्रम, याद रखिएगा एंटी रेडिएशन मिसाइल रुद्रम को टेस्ट फ्लाइट किया गया है। इट्स अ न्यू जनरेशन एंटी रेडिएशन मिसाइल, सक्सेसफुली टेस्ट फ्लाइट की गई इसको DRDO के अंतर्गत, याद रखिएगा। एंड इट वॉज लॉन्च फ्रॉम Su-30 MKI फाइटर एयरक्राफ्ट, जो हम रशिया से लेते हैं, सुखोई 30 MKI एयरक्राफ्ट लेते हैं,
रुद्रम जो है पहला इंडिजिनस एंटी रेडिएशन मिसाइल बन चुकी कंट्री की, फर्स्ट एंटी रेडिएशन मिसाइल ऑफ द कंट्री, इंडिजिनस एंटी रेडिएशन मिसाइल ऑफ द कंट्री, बींग डेवलप्ड बाय डीआरडीओ, डीआरडीओ ने इसको डेवलप किया है, एंटी रेडिएशन मिसाइल है, याद रखेगा एंटी रेडिएशन मिसाइल है। मैं आपको बताऊंगा इसमें एक तो INS GPS सिस्टम नेविगेशन सिस्टम है, INS GPS नेविगेशन सिस्टम है, दूसरा पैसिव होमिंग हेड है PHH जिसको बोलते हैं, PHH आज के हिंदू में भी आया है, तो मैं आपको बता दूंगा कल के PIB में आ गया था, आज के हिंदू में है, ठीक है ना। तो ये याद रखेगा इसमें INS GPS भी है और इसमें PHH यानी कि पैसिव होमिंग हेड भी है। मैं बताऊंगा पैसिव होमिंग हेड क्या होता है। गोवा हैज बिकेम द फर्स्ट स्टेट टू बिकम हर घर जल स्टेट, फर्स्ट हर घर जल स्टेट कौन सा बना है, गोवा बना है। ओके, सो यू कैन रीड दीज एनालिसिस, यू कैन सेव दीज एनालिसिस ऑल्सो, आप इसको पढ़ सकते हैं और यहां से काफी कुछ आप सीख भी सकते हैं, है ना। आगे मूव करते हैं, अब और क्या न्यूज आइटम्स है देखते हैं उनको। सो यू कैन मूव विद मी नाउ, है ना। तो काफी हमने डिटेल में PIB की भी न्यूज देख ली, कोई भी न्यूज नहीं छोड़ी हमने। नाउ एडिटोरियल सेक्शन में अगर हम आए तो आज का जो एडिटोरियल डिस्कस करेंगे वो है द राइट बैलेंस। दिस इज अ वेरी वेरी गुड आर्टिकल, वेरी वेरी गुड आर्टिकल द राइट बैलेंस। ये बेसिकली यहाँ पे जो भी रिसेंट जजमेंट हुआ है सुप्रीम कोर्ट का, किसके ऊपर, राइट टू प्रोटेस्ट के ऊपर, जो शाहीन बाग का केस था उसमें राइट टू प्रोटेस्ट वर्सेज राइट टू फ्री मूवमेंट, इनके बीच में जो एक बैलेंस बनाने की कोशिश की गई है सुप्रीम कोर्ट द्वारा, दैट इज एक्चुअली द ब्यूटी इन दिस। तो मैं थोड़ा आपको एडिटोरियल बता देता हूँ, यहाँ पे मैंने देखो लिखा भी हुआ है एडिटोरियल के बारे में। तो राइट टू प्रोटेस्ट एंड राइट टू फ्री मूवमेंट, इट्स अ फाइन बैलेंस। नाउ व्हाट इज द जजमेंट, जजमेंट आप सबको पता है ना क्या है, जजमेंट में सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि आप, सबसे इंपॉर्टेंट चीज, आपका अगर राइट टू प्रोटेस्ट है तो वहां पे लोगों का राइट टू फ्री मूवमेंट भी है, है ना। सो यू कैन नॉट प्रोलॉन्ग द प्रोटेस्ट इन सच अ वे दैट इट स्टार्ट्स क्रिएटिंग हैवॉक फॉर द नॉर्मल पब्लिक। आप इस तरीके से प्रोटेस्ट नहीं कर सकते हैं कि नॉर्मल पब्लिक के लिए फिर वो हैवॉक क्रिएट करना शुरू कर दे, आप इंक्रोचमेंट करने लगे या ऑब्स्ट्रक्शन करने लगे। सो ब्लॉकिंग द पब्लिक पाथवे, ब्लॉकिंग द पब्लिक पाथवे इज अनएक्सेप्टेबल, यू शुड रिमूव द इंक्रोचमेंट्स एंड obstructions placed during such protest, administration action ले सकता है to remove encroachments and remove the obstructions during the protest। तो ये सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि राइट टू प्रोटेस्ट तो है लेकिन राइट टू प्रोटेस्ट भी डेजिग्नेटेड प्लेसेस में होना चाहिए, ऐसा नहीं कि पब्लिक प्लेसेस में आप प्रोटेस्ट कर रहे हो और पब्लिक का जो मूवमेंट है उसको ऑब्स्ट्रक्ट कर रहे हो। अगर आप ऐसी कोई चीज करते हो तो फिर आपको रिमूव किया जा सकता है बाय द एडमिनिस्ट्रेशन, एडमिनिस्ट्रेशन कैन टेक स्टेप्स इन ऑर्डर टू रिमूव योर encroachment and your obstruction। So basically there are two contrasting rights, first is right to protest and second is the right to free movement। इसके पहले सुप्रीम कोर्ट ने अर्लियर जजमेंट में कह दिया था जैसे बंद के बारे में, अगर आपसे कोई पूछे कि बंद का भी क्या राइट है तो नो, बंद इज कंप्लीटली इलीगल एज पर द सुप्रीम कोर्ट जजमेंट, बंद इज कंप्लीटली इलीगल। लेकिन इस जजमेंट में उन्होंने ये नहीं कहा कि प्रोटेस्ट इलीगल है, दे हैवंट सेड दैट प्रोटेस्ट इज इलीगल, उन्होंने ये बिल्कुल नहीं कहा, प्रोटेस्ट बिल्कुल लीगल है बट प्रोटेस्ट शुड बी एट द डेजिग्नेटेड प्लेस, प्रोटेस्ट शुड बी एट द डेजिग्नेटेड प्लेसेस। जैसे कि यहां पे देखो लिखा हुआ है, उन्होंने खुद ये भी कहा कि इस जजमेंट को मिसयूज नहीं करना है, मतलब नाउ दिस जजमेंट सर्टेनली पुट सम रिस्ट्रिक्शंस ऑन लीडरलेस स्पॉन्टेनियस प्रोटेस्ट। जो लीडरलेस प्रोटेस्ट होते हैं, जैसे शाहीन बाग का प्रोटेस्ट सोशल मीडिया ड्रिवन था, लीडरलेस प्रोटेस्ट था, तो सुप्रीम कोर्ट ने ये जरूर कहा है कि लीडरलेस प्रोटेस्ट, क्लूलेस प्रोटेस्ट जो होते हैं, स्पॉन्टेनियस प्रोटेस्ट जो होते हैं, उनको बहुत ज़्यादा प्रोलॉन्ग नहीं कर सकते एंड दे शुड बी एट द डेजिग्नेटेड प्लेसेस, वो डेजिग्नेटेड प्लेसेस में होने चाहिए। बट ऐसा नहीं कि हमारा जो जजमेंट है उसका मिसयूज होने लगे और किसी तरीके के भी प्रोटेस्ट या डिसेंट को रोका जाने लगे, ऐसा नहीं होना चाहिए। मतलब इट इज़ नॉट रिगार्डिंग दैट कि कोई भी प्रोटेस्ट हो तो उसको रोकने की कोशिश अब करने लगे गवर्नमेंट या एडमिनिस्ट्रेशन, ऐसा नहीं होना चाहिए। ओके, ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए। इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा है कि जो दोनों प्रिंसिपल्स हैं, यानी कि राइट टू प्रोटेस्ट और राइट टू फ्री मूवमेंट जो है, उन दोनों के बीच में एक प्रॉपर बैलेंस बना रहना चाहिए एंड दोनों, मतलब जो प्रोटेस्ट है वो अगर डेजिग्नेटेड प्लेस में हो रहा है तब तो ठीक है, लेकिन अगर वो फिर ऑब्स्ट्रक्शन पैदा करने लगेगा, जो आम जनता का मूवमेंट है उसको रोकने लगेगा, तो फिर उस चीज़ को गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि वो इस चीज़ को फिर रोके। सो दैट इज़ बेसिकली अ वेरी गुड आइडिया गिवन बाय द सुप्रीम कोर्ट इन दिस जजमेंट, बहुत अच्छी चीज़ है जो सुप्रीम कोर्ट ने इस जजमेंट में बताई है। आई होप यू गॉट क्लैरिटी रिगार्डिंग दैट। आगे मूव करते हैं, देखते हैं और क्या इंपॉर्टेंट न्यूज़ आइटम्स हैं, वैसे न्यूज़ आज हैं कुछ ज़्यादा, देख लेते हैं। सिटीजन पोल
throws up three contenders for national butterfly. अब हुआ क्या था recently? देखो recently जो आपका national butterfly consortium है, national butterfly campaign consortium बोलते हैं इसको, NBCC. Okay, NBCC क्या है? National butterfly campaign consortium. देखो यहाँ पे लिखा भी हुआ है. एक नेशनल बटरफ्लाई कैंपेन कंसोर्टियम विच इज अ कलेक्टिव ऑफ 50 बटरफ्लाई एक्सपर्ट्स, 50 बटरफ्लाई के एक्सपर्ट्स और एंथुजियास्ट्स में रहते हैं नेशनल बटरफ्लाई कैंपेन कंसोर्टियम में. तो बेसिकली उन्होंने क्या किया, एक पोल स्टार्ट करवाया था जो कि 10 सितंबर से स्टार्ट हुआ था 8 अक्टूबर तक के लिए. उसमें लगभग 60,000 तुम आपके वोट पड़े, 59,754 लगे, 60,000 अपन वोट मानते हैं उसमें पड़े थे. उसमें बहुत सारी वैरायटीज दी गई थी कि नेशनल बटरफ्लाई इनमें से कौन बनेगा. कंट्री की नेशनल बटरफ्लाई के लिए बहुत सारी वैरायटीज दी गई थी और उनके बीच में पोलिंग की गई थी, ठीक है ना. अब उस पोलिंग के बीच में जो स्पीशीज निकल के सामने आई है वो है कृष्णा पीकॉक. ये देखो लिखा है ना, कृष्णा पीकॉक यानी पेपिलियो कृष्णा, इंडियन जेजेबल एंड ऑरेंज ओकलीफ. ओके, तो याद रखिएगा, दीज आर द थ्री स्पीशीज, कृष्णा पीकॉक, इंडियन जेजेबल, ऑरेंज ओकलीफ. अगर आपसे नेक्स्ट ईयर यूपीएससी यही पूछ लेता है कि ये स्पीशीज किस उसकी हैं, तो आप बता सकते हैं एटलीस्ट कि ये बटरफ्लाई की स्पीशीज हैं. कृष्णा पीकॉक, इंडियन जेजेबल एंड ऑरेंज ओकलीफ. तो क्योंकि पीकॉक है तो आपको बर्ड भी लग सकता है, तो इससे कंफ्यूज मत होना. कृष्णा पीकॉक, इंडियन जेजेबल एंड ऑरेंज ओकलीफ, दीज आर बेसिकली द बटरफ्लाई स्पीशीज. अब यहाँ पे थोड़ा सा मैं आपको और डिटेल में इनके बारे में बता देता हूँ, ठीक है. तो ये देखो यहाँ पे ये न्यूज़ भी मैंने इंक्लूड कर दी है, थ्री कंटेंडर्स, तो इनके नाम है, ये इनकी फोटोज़ हैं और नेशनल बटरफ्लाई कैंपेन कंसोर्टियम. अब इनके बारे में बता देता हूँ. इंडियन जेजेबल जो है, इट्स कॉमन जेजेबल, इंडियन जेजेबल बहुत वाइब्रेंट कलर्स में रहती है, हल्दी कुमकुम के कलर में भी मिलती है ये. एंड बेसिकली इट इज़ नोन टू डिटर इट्स प्रिडेटर्स, ये अपने प्रिडेटर्स को डिटर करती है, दूर करती है. इट्स फ्लैशी विंग कलर्स, विद इट्स फ्लैशी विंग कलर, इसके विंग कलर्स बहुत फ्लैशी होते हैं, तो अपने प्रिडेटर्स को ये इट इज़ नोन टू डिटर देम. ओके, एंड दे आर रिगार्डेड एज सोल्जर्स ऑफ फार्मर्स, दे आर रिगार्डेड एज सोल्जर्स ऑफ फार्मर्स बिकॉज ये पैरासाइट्स के ऊपर प्रे करती हैं. सो दे प्रे ओवर द पैरासाइट्स, देयरफॉर दे आर नोन एज द सोल्जर्स ऑफ द फार्मर, फार्मर्स के सोल्जर्स भी कहलाते हैं, ठीक है. कृष्णा पीकॉक की बात करें तो कृष्णा पीकॉक इज अ फ्लैगशिप स्पीशीज फॉर बायोडाइवर्सिटी एंड कंजर्वेशन. इट इज जनरली फाउंड इन लार्ज नंबर इन द हिमालयाज, हिमालयाज में कृष्णा पीकॉक काफ़ी ज़्यादा पाई जाती है. इट इज पजेसिंग अ पिक्यूलियरली लार्ज स्वेलो टेल, इसकी बहुत ज़्यादा लंबी स्वेलो टेल होती है, देर इज अ लार्ज स्वेलो टेल इज देयर. ओके, एंड ये देखो बीच में जो कृष्णा, ये है ना, ये कृष्णा पीकॉक है, देखो यही है कृष्णा पीकॉक. पहला वाला जो था ये इंडियन जेजेबल थी, दूसरी कृष्णा पीकॉक है, और ये अब इसकी स्वेलो टेल लंबी होती है. एंड इरिडिसेंट ग्रीन स्केल्स डिफ्रैक्ट लाइट टू कोट इट सेल्फ इन रेडियंस. ओके, फिर ऑरेंज ओक लीफ, इट इज़ कॉमनली नोन एज द डेड लीफ. कॉमन ओक लीफ, ऑरेंज ओक लीफ जो होती है वो डेड लीफ की जैसे होती है. इट हैज़ एन एबिलिटी टू कैमोफ्लैज एज ड्राई ऑटम लीफ, ये खुद को ड्राई ऑटम लीफ की जैसे, मतलब ड्राई ऑटम लीफ की जैसे खुद को कर लेती है, जैसे ये वाली है ना, तो ये खुद को कैमोफ्लैज कर सकती है ड्राई ऑटम लीफ की तरह. तो दैट इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग विच इट डज, तो ये आपको याद रखना है अगर हो सके तो, ठीक है ना. तो याद रखें कृष्णा पीकॉक, इंडियन जेजेबल एंड ऑरेंज ओकलीफ, मैंने इसके बारे में आपको बता दिया. आई होप यू गॉट क्लैरिटी रिगार्डिंग देम एज वेल. आगे मूव करते हैं, देखते हैं और क्या इंपॉर्टेंट न्यूज आइटम्स है जिनके बारे में हमको देखना है. डीआरडीओ टेस्ट्स एंटी रेडिएशन मिसाइल, मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया था इन जो पीआईबी में आई थी, तो इसको रुद्रम वन याद रखेगा. डीआरडीओ ने किया एंटी रेडिएशन मिसाइल है, और एंटी रेडिएशन मिसाइल क्या करती है, इट इज़ एन एंटी रेडिएशन मिसाइल विच कैन लोकेट एंड टारगेट रेडिएशन एमिटिंग सोर्सेज. तो एंटी रेडिएशन मिसाइल का काम यह है कि वो रेडिएशन एमिटिंग सोर्सेज को लोकेट करे और उनको टारगेट करे, ठीक है ना. जैसे कि एनिमी के रडार हो गए, वो रेडिएशन निकालती हैं, कम्युनिकेशन साइट्स हो गई जहाँ पर रेडिएशन निकलती है, और रेडियो फ्रीक्वेंसी एमिटिंग टारगेट्स, कोई भी ऐसी चीज़ जो रेडियो फ्रीक्वेंसी निकाल रही हो उसको टारगेट करने के लिए एंटी रेडिएशन उसको ख़त्म करने का काम करती है. अब मैंने आपको बताया इसकी एक्यूरेसी बहुत ज़्यादा है, पिन पॉइंटेड एक्यूरेसी है, और इट हैज़ अ रेंज ऑफ अप टू 200 किलोमीटर, इसकी जो रेंज है 200 किलोमीटर तक की इसकी रेंज है. ओके, इसको भी आप याद रखिएगा. एंड इट इज़ डिपेंडिंग अपॉन द लॉन्च कंडीशंस, 200 किलोमीटर तक की रेंज आपको निकाल के देती है. दिस मिसाइल कैन बी लॉन्च फ्रॉम एल्टीट्यूड्स ऑफ 500 मीटर एज वेल टू 15 किलोमीटर, 500 मीटर से 15 किलोमीटर तक के एल्टीट्यूड से आप इसको लॉन्च कर सकते हैं. स्पीड 0.622 मैक तक जा सकती है, 0.622 मैक मतलब 0.62 सबसोनिक हो गई और 2 मैक आपकी सुपरसोनिक होगी, तो सबसोनिक से सुपरसोनिक तक की स्पीड में आप इसको लॉन्च कर सकते हैं.
याद रखिएगा। अब इसमें मैंने बताया था कि इसमें INS GPS है, यानी कि इंटरनेशनल नेविगेशन सिस्टम यानी ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम के साथ इसमें नेविगेशन मिला है, और पैसिव होमिंग हेड PHH इसमें दिया गया है। PHH है फॉर फाइनल अटैक। PHH क्या है? फॉर फाइनल अटैक के लिए दिया जाता है, ठीक है ना। PHH क्या करता है? PHH कैन डिटेक्ट, क्लासीफाई एंड एंगेज टारगेट्स ओवर अ वाइड बैंड ऑफ फ्रिक्वेंसीज। याद रखिएगा, बहुत वाइड बैंड ऑफ फ्रिक्वेंसीज में PHH क्या कर सकता है? इट कैन डिटेक्ट, क्लासीफाई एंड एंगेज द टारगेट्स। ओके, तो PHH क्या कर सकता है? डिटेक्ट कर सकता है, क्लासीफाई कर सकता है और एंगेज कर सकता है टारगेट्स को ओवर द वाइड बैंड ऑफ फ्रिक्वेंसीज। दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। आई होप यू गॉट क्लैरिटी रिगार्डिंग दैट एज वेल। सुप्रीम कोर्ट क्वेश्चंस NCPCR ऑन रिपेट्रिएशन ऑफ चिल्ड्रन। तो सुप्रीम कोर्ट ने NCPCR से पूछा है रिगार्डिंग द रिपेट्रिएशन ऑफ द चिल्ड्रन। सुप्रीम कोर्ट हैज सॉट अ रिस्पॉन्स फ्रॉम दिस कंट्रीज एपेक्स चाइल्ड राइट्स बॉडी। याद रखिएगा, NCPCR जो है नेशनल कमीशन फॉर प्रोटेक्शन ऑफ चाइल्ड राइट्स, इट इज कंट्रीज एपेक्स चाइल्ड राइट्स बॉडी। ओके, कंट्री की चाइल्ड राइट्स बॉडी है, याद रखिएगा, नेशनल कमीशन फॉर प्रोटेक्शन ऑफ चाइल्ड राइट्स। एंड क्या हुआ बेसिकली, इट हैज़ बीन रिक्वेस्टेड रिक्वेस्ट इट हैज़ रिक्वेस्टेड आठ स्टेट्स हैं जहाँ पे इसने रिक्वेस्ट की है टू प्रोड्यूस चिल्ड्रन लिविंग इन केयर होम्स। जो केयर होम्स में बच्चे रह रहे हैं उनकी डिटेल्स मांगी है ताकि उनको इमीडिएटली उनकी फैमिलीज के पास भेजा जा सके, ठीक है ना। अब वो आठ स्टेट कौन कौन से हैं, जैसे उनमें तमिलनाडु है, आंध्र प्रदेश है, तेलंगाना है, मिजोरम है, कर्नाटका है, केरला है, महाराष्ट्र है, मेघालय है, ठीक है। कौन कौन से हैं? तमिलनाडु है, आंध्र प्रदेश है, तेलंगाना है, मिजोरम, कर्नाटका, केरला, महाराष्ट्र एंड मेघालय। तो ये आठ स्टेट्स जिनको लिखा गया NCPCR द्वारा। ओके, अब मैं थोड़ा सा आपको डिटेल और देना चाहता हूं NCPCR के बारे में। NCPCR, ओके, NCPCR एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, नेशनल कमीशन फॉर प्रोटेक्शन ऑफ चाइल्ड राइट्स। याद रखिएगा, इसमें चाइल्ड्स की जो डेफिनेशन है वो 0 से 18 साल तक के बच्चों को ये चाइल्ड मानती है, और ये बनी थी 2007 में 2005 के एक्ट के थ्रू। स्टैट्यूटरी बॉडी है, 2005 में एक्ट आया था, कमीशन फॉर प्रोटेक्शन ऑफ चाइल्ड राइट्स एक्ट 2005, और उसके बाद 2007 में इसको बनाया गया था। ऑब्जेक्टिव इसका है प्रमोट करना, प्रोटेक्ट करना, डिफेंड करना चाइल्ड राइट्स को इंडिया में, और उनको एक यूनाइटेड नेशन का कन्वेंशन भी है। देयर इज अ यूनाइटेड नेशन कन्वेंशन फॉर, देखो लिखा है ना, यूनाइटेड नेशन कन्वेंशन ऑन द राइट्स ऑफ द चिल्ड्रन 1989। अब अगर आपसे कोई पूछे कि क्या यूनाइटेड नेशन कन्वेंशन ऑन राइट्स ऑफ द चिल्ड्रन इंडिया ने रेटिफाई किया, तो यस, इंडिया हैज रेटिफाइड दैट इन 1992 में ही रेटिफाई कर दिया था इंडिया ने। और 0 से 18 के बीच के बच्चों को चाइल्ड माना जाता है, याद रखिएगा। और ये जो बॉडी है वो किसके अंदर काम करती है, तो मिनिस्ट्री ऑफ वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट के अंदर काम करती है। तो दीज आर द थिंग्स विच यू नीड टू रिमेंबर रिगार्डिंग दिस। आई होप यू गॉट क्लैरिटी रिगार्डिंग दैट, है ना। आगे मूव करते हैं, देखते हैं और क्या इंपॉर्टेंट न्यूज आइटम्स है जिसके बारे में हमको जानना है। सो यू कैन मूव विद मी। देखो यहाँ लिखा है यूनाइटेड नेशंस वर्ल्ड फूड प्रोग्राम विंस 2020 नोबेल पीस प्राइज। तो नोबेल पीस प्राइज जो 2020 का है वो किसको मिला है? यूनाइटेड नेशन के वर्ल्ड फूड प्रोग्राम को दिया गया है, वर्ल्ड फूड प्रोग्राम को। अब वर्ल्ड फूड प्रोग्राम, एक तो याद रखिएगा कि रोम बेस्ड है। कहाँ पर इसका हेडक्वार्टर, कहाँ पर है? इसका हेडक्वार्टर है रोम में। वर्ल्ड फूड प्रोग्राम का जो हेडक्वार्टर है इट इज़ इन रोम, ठीक है ना। थोड़ी सी इसके बारे में आपको डिटेल भी दे देता हूँ। ओके, so let me give you the details regarding World Food Program as well. So World Food Program is a United Nations body. It is the world's largest humanitarian organization addressing hunger and promoting food security. याद रखिएगा, it is the world's largest humanitarian organization which is addressing hunger and promoting food security. So this is very very important. It was founded in 1961. बनी कब थी? 1961 में बनी थी। It is an United Nations body founded in 1961 which has helped nearly 97 million people. It has helped nearly 97 million people and it has distributed 15 billion ration. इस लगभग इतना distribute किया हुआ है in 88 countries last year. 88 countries में इतना launch किया है. The numbers are, चलो ये तो छोड़ो. The Nobel Peace Prize was awarded to World Food Program. क्यों? Exact reason क्या था? For feeding millions of people from Yemen टू नॉर्थ कोरिया। यमन से लेकर के नॉर्थ कोरिया में मिलियंस ऑफ पीपल ऐसे थे जिनको इन्होंने खाना खिलाया
स्पेशली देयर रोल वॉज ग्रेट इन द कोरोना वायरस पैंडेमिक. कोरोना वायरस पैंडेमिक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल इन्होंने प्ले किया था, ठीक है ना. सो दीज आर द थिंग्स विच यू शुड रिमेंबर. जल्दी से मैं आपको क्विकली रिवाइज करा देता हूँ क्या क्या चीज़ें हमने पढ़ी आज. तो हमने पढ़ा सबसे पहले स्पीशीज के बारे में जो नई डिस्कवर हुई हैं, फिर जेड एस आई के बारे में जाना, 1916 में बना था. बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट्स के बारे में हमने जाना. हमने देखा कि बटरफ्लाई स्टेटस के लिए जो तीन बटरफ्लाई हैं, कृष्णा पीकॉक, इंडियन जेजेबल, ऑरेंज ओकलीफ, उनके बारे में जाना. उन तीनों के डिटेल्स भी जाने कि जो फार्मर्स क्या फार्मर्स सोल्जर्स किसे कहते हैं, इंडियन जेजेबल को कहते हैं. कृष्णा पिकॉक का हमने देखा पिक्यूलियरली लॉन्ग स्वेलो टेल है इसकी, और ऑरेंज ओक लीफ को देखा कि वो डेड लीफ के जैसे बन जाता है. नोबेल पीस प्राइज देखा हमने कि वर्ल्ड फूड प्रोग्राम को दिया गया यमन से लेकर के नॉर्थ कोरिया तक मिलियंस ऑफ लोगों को खाना खिलाने के लिए. NCPCR से क्वेश्चन किया गया है सुप्रीम कोर्ट द्वारा, 8 स्टेट्स के लिए डिटेल मांगी है उन्होंने कि कहां कहां कौन से ऐसे बच्चे हैं जो वेलफेयर होम्स में रहते हैं, उनको इमीडिएटली रिपेट्रिएशन के लिए भेजा जाए. फिर हमने NCPCR के बारे में आपको बताया. फिर मैंने एडिटोरियल में राइट टू प्रोटेस्ट और राइट टू फ्री मूवमेंट के बीच में जो जजमेंट है उसका एक बैलेंस बताया, ठीक है ना. एक और लास्ट न्यूज़ है, देखो ये एक्चुअली हिंदू में नहीं आई थी बट ये आज के पेपर में नहीं दिख रहा है लेकिन दूसरे एडिशन में है. तो आरोग्यश्री स्कीम याद रखिएगा, तेलंगाना गवर्नमेंट की स्कीम है. आरोग्यश्री स्कीम जो है वो यूनिक कम्युनिटी हेल्थ इंश्योरेंस स्कीम है. आरोग्यश्री कम्युनिटी हेल्थ इंश्योरेंस स्कीम है जिसको कि तेलंगाना स्टेट में लागू किया जाता है. हेल्थ इंश्योरेंस स्कीम है तेलंगाना उसमें है, और जो फैमिलीज बिलो पॉवर्टी लाइन है उनको 2 लाख रुपए तक पर ईयर जो है ट्रीटमेंट के लिए, सीरियस एलिमेंट्स के लिए जिसमें हॉस्पिटलाइजेशन या सर्जरी की जरूरत पड़े उसके लिए 2 लाख रुपए दिए जाते हैं. तो दिस इज आरोग्यश्री स्कीम इन द तेलंगाना स्टेट, इसको भी आप याद रख सकते हैं, ठीक है ना. तो दीज आर द थिंग्स विच आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, आई होप यू गॉट क्लैरिटी रिगार्डिंग देम. बाकी मैंने रुद्रम वन के बारे में जरूर बताया, PIB से मैंने भाई तारू सिंह जी के बारे में बताया आपको, उसके बारे में भी बताया था. और दीज आर द थिंग्स विच वी डिस्कस्ड, आई होप यू गॉट क्लैरिटी रिगार्डिंग दैट. एक मुझे लगता है इंडियन कस्तूरी वाला आज आया है यहाँ पे. मैंने पहले ही आपको बता दिया कि इंडियन कॉटन को एक प्रॉपर ब्रांड और लोगो दे दिया गया है. मैंने आपको 2 दिन पहले ही न्यूज़ बता दी थी, हिंदू में आज आई है. तो याद रखिएगा इसमें इंडिया के जो कॉटन है वो कस्तूरी कॉटन कहलाएगा. इंडियन कॉटन विल बी नोन एज नाउ कस्तूरी कॉटन. तो दीज आर द थिंग्स विच यू शुड रिमेंबर. दैट इज इट फॉर द डे फ्रेंड्स. आई होप यू लाइक दर वीडियो. प्लीज़ डू लाइक एंड सब्सक्राइब. कीप लविंग अस, कीप शेयरिंग अस. और अगर आपको वीडियो पसंद आती तो उसमें शर्माने की जरूरत नहीं है, आप उसको लाइक कर सकते हैं. हमें भी पसंद आती है वो चीज़ें. अगर आप इस तरीके से लाइक एंड शेयर करते हैं तो हमको भी मोटिवेशन मिलता है और ज़्यादा आपके लिए मेहनत करने का. तो चीज़ें देखो, हम ऑलरेडी कभी हमने ऐसा नहीं किया कि करंट हमने कुछ भी छोड़ा इंपॉर्टेंट. और ज़्यादा मेहनत करेंगे तो और ज़्यादा इंक्लूड करेंगे, और ज़्यादा चीज़ें इंक्लूड करते रहेंगे. सो दैट इज़ इट, और एवरीथिंग डिपेंड्स ऑन यू. टिल देन हैव अ नाइस डे. कीप वर्किंग हार्ड.